हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू दिस चैनल पुनीत इज क्रेजी। आज हम डियो वर्सेस स्क्वेड खेलेंगे और पोचिंकी जाएंगे जहाँ बहुत बंदे उतरते हैं। बहुत सारे बंदे उतरते हैं और क्या कहते हैं, और पोचिंकी में तो भाई मचाएंगे और आज चिकन डिनर लेके भी रहेंगे। चलो तो चलते हैं। चलो पोचिंकी में ना यूजी मिल जाए ना, यूजी और M24 मिल जाए तो कॉम्बिनेशन कोड हो जाएगा। M249 M24 और यूजी क्या कॉम्बिनेशन है दोनों का? फिर यार यूजी पे स्कोप नहीं लगता। फिर क्या होगा? तो M249 पे अटैक्स प्लस तो यूजी 35 गोलियां लोड होती हैं यूजी में एक बारी में। एक सेकेंड, लेट्स लेट्स गो फ्रेंड। गो फ्रेंड्स पोचिंकी। तो नीचे ये डाउनलोड बिल्कुल डाउनलोड है। चलो चलो नॉर्थ ईस्ट पे करते हैं। नॉर्थ ईस्ट पे भाई स्पीड ज़्यादा उतरेगी। जो भी भाई मतलब नॉर्थ ईस्ट पे उतरा करो हर बार। 234 की स्पीड हो जाती है, सबसे पहले उतरते हैं, जिससे हमको देखो कोई भी पैराशूट नहीं खोलेगा हमसे पहले। देखो कहाँ जा रहे हैं? यहाँ देखो, कोई आया ही नहीं। अच्छी ऐसे हो नहीं सकता पोचिंकी में कोई ना आए। मशीन उठा लेते हैं। गन मिल गई। हाँ छोटी मिली। साथ साथ रहा कर यार। ये साथ ही वहाँ थोड़ा देखा है होगी पोचिंकी में। गन चाहिए तेरे को? कौन सी है तेरे पास? AKM। हाँ, ये मार्क कर। आज यहाँ पड़ी है। AKM नहीं पड़ी, वो पड़ी है टॉमी। अरे कोई नहीं। हेलमेट नहीं मिला यार, बंदा है क्या? तेरे पास हेलमेट है? आरवन ने फाइटर की गोली खा लिया। भाई क्यों चला रहा है बिना काम में? अबे बस EMP बढ़िया था। बंदा फुटप्रिंट फुटप्रिंट सामने वाले घर में बम गिर। दिखा है तेरे को? हाँ ना, होएगा यहीं पे होएगा। इसमें नहीं, इस वाले घर में, साउथ वेस्ट वाले में। गिर बम गिर। गया मार गया है। बम। चल चल यहाँ पे चल, आजा। ऊपर ही बैठे हो। रुक पुनः रुक, स्टन गिर देता हूँ। गिर गिर। चल। मेरे को है यूजी। अरे एक गन नीचे एक गेम पड़ी थी, गोली ले आ, गोली देता हूँ तेरे को, आजा। नीचे एक गेम पड़ी थी, ले आ। था भी। गोली दूँ एक गेम की? कितनी है तेरे पास? मेरे पास तो है पड़ी। दे थोड़ी बहुत दे दे। एक सेकंड, टच काम नहीं कर रही। दे। एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड। मिल गई और दूँ? नहीं होगी मेरे पास, 83 बहुत है। रुक जा एक सेकंड। आजा आजा। तेरे को उसका क्या चल चाहिए चल तेरे चल। को? हेलमेट। हेलमेट? हाँ
भाई इस घर से आए ना। फ्लेयर। गाइस हमने फ्लेयर देख लिया एक, पकड़ भी लिया फ्लेयर को। हेलमेट दे दे भाई दीक्षु अब। पुचिंग की बाकी फ्लेयर कम ही मिलती है ना। आगे कहाँ है तू? चल जा इधर। हेलमेट हेलमेट भाई हेलमेट। हाँ लाउड का। यहाँ यूजी उसकी गोलियां पड़ी हैं, यूजी की आजा। 6x। कार में टेप है। कहाँ है तू? ऊपर है नीचे है? ऊपर। यार एक हेलमेट नहीं मिल रहा, मैं जल्दी से मरा पड़ा हूँगा। हेल्थ सामान हो गया? भाई हेल्थ की टेंशन नहीं दीक्षु, हेलमेट की है। एक एम। यूजी की गोली यहीं पड़ी है मेरे पास। ये भाई यहाँ पे जाके ड्रॉप मंगवा चल ले। यहाँ से चल एक बार चल। भाई हेलमेट दिलवा दे मेरे को। चल मेरे मेरे पीछे आ, जब मैं तू जा मेरे रहा हूँ। पीछे आ। पड़े मैं दूसरे घर में देखता हूँ। है ऊपर जा रहा है कि हूँ। यार हेलमेट नहीं मिल रहा यार। लोल भाई, एक हेलमेट। जा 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 जा। बंदा है ना। चलो अपने आप ही मरता है। हाँ गोलियां अपने आप ही चल रही तुम्हारी। अब क्या जिनकी बंदे नहीं उतरे है ना, है ना। सारी हेलमेट था इसके बाद। हेलमेट देख, तू देख हेलमेट देख। अरे यार एक एक और बंदा दिखा। दो दो। किस डायरेक्शन में? एक और है, एक और है। चल चल इनके पास देखा मिल पाएगा। पहन लिया। ना ना, डब्बा नहीं खुल रहा इनका। अरे भाई लोल, डब्बा क्यों नहीं खुल रहा। अरे भाई मेरा नेट नहीं चल रहा। अरे भाई लोल, डब्बा नहीं खुल रहा। कार पड़ी है। खुला तो सही, खुला तो सही। ठाणे दे भाई। लेवल का हेलमेट पड़े। डिस्ट्रॉयड होएगा। 18%। पहन लिया। आर्मर वगैरह पहन रखे। आर्मर वगैरह तो है। चलो चलो यहाँ से। घर में आ जाओ। वो है नीचे। हाँ, एक सेकंड ड्रिंक पीने दे। बम बम डाले मेरे पास। स्मोक घने हो रहे हैं। स्मोक में बस दो ही है, बम भी एक है बस। स्मोक यार मैंने ठाए थे यार। मेरे पास 6 स्मोक है यार। मैं कह रहा था मैंने ठाए थे, पता नहीं कौन ले गया। अच्छा ये रहा लेवल का हेलमेट। कहाँ है। तो दोनों एक टीम के थे ना। ना वैसे मेरा एक लेवल 1 का। हाँ जिस घर में आप निकले थे उसी घर में ही है। उसी घर में। उसी घर में पड़ा था ये। किस में। लेवल लेवल 2। 2 का पहन लेता हूँ, वो थोड़ा डिस्ट्रॉयड है। कितना एक्स्ट्रा है? थोड़ा सा। देख दिया मैंने। 63% है, मतलब पड़ा है। पड़ा है। अब कोचिंग से बाहर निकलना है। ये रेड जोन खत्म होने देना। स्कोप तो है मेरे पास। ओ मेरे 6s कहाँ है। 9mm पड़ी है तेरे पास चाहिए तो। बस बस होने वाला है खत्म। वो खत्म होकर दोबारा आ गया। ना हाँ वो ऊपर ही खड़ा है, ऊपर ही आ रहा हूँ मैं। स्कोप है कोई? स्कोप 6s है। वैसे पूछेंगे कि यार फ्लेयर गन तो धक्के से मिल गया ना, मिलती मैं नहीं कार होती। 98 देखता हूँ यार।
मिलती नहीं होती पची क्यों फ्री अगर इतनी वहाँ मिल जाती है मिलिट्री बेस और जियोज पुल। मिलिट्री बेस तो पूछ ही मत है। किसी को कितनी मिली थी? 3 एक मैच में। ड्रॉप कितनी? 2.5 5 एक मैच में। यूज यार गजब करना था, गजब। तेरा यूज ही है अब। हाँ। हो गया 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 मैं गया ना बच के चल जा गुले चल रही वहाँ चल। रुक जा एक सेकंड, अंदर रही हो। जिस घर में मैं जा रहा हूँ उस घर में आ जा फटाफट गाड़ी। जल्दी आ जा। हाँ यार, इतनी दूर कहाँ जा रहा है तू? 95 मीटर दूर। देख बम मिला। दिक्कत लेके आएंगे। अब मैं क्या रिमूव करूँ 2x कर देता हूँ। 2x मेरे को दे देना। यहाँ ठा पड़े ठा ले। ले की बात है ऐसे क्या रहेगा इसका ये बोला फुटप्रिंट ना गाड़ी। कहाँ है? आवाज आई थी क्या? ना ना निशान किस डायरेक्शन में? इस जब मैं गई या तो ना जब बग्गी खड़ी है ना वो हाँ। मेरे ख्याल से वहां रुके बंदे। नहीं, वो तो कभी खड़ी चल नहीं। फिर बाइक ठा लेता हूँ मैं। ड्रॉप मंगवा देंगे। अरे बाइक ठाने दे यहाँ से नहीं यहाँ नहीं मंगवाते ड्रॉप। पहले बाइक डाल। बाइक ये वाली है क्या। देख कितना है। यार 8x ले आ ले आ, कार 98 ले ओए क्या ओए पहले देख। चल फिर चल, कोई फायदा नहीं है। क्यों हेलमेट मिल गया हैं? यूजी गोलियां तुझे यहाँ पर मैं बस बम पड़ा है, बम कैसे उठाऊं? चलते हैं यहाँ से। आ जा। बाइक उठा ले अपनी। कहाँ है अरे बाइक बाइक कहाँ है अब बोल मुझे। ये थी। कहाँ गया? अरे यूजी से लेगा क्या। हाँ, यूजी चलाऊंगा। नहीं नहीं यूजी की जगह लेगा क्या कोई गन एम। देखते हैं क्या करता है। इधर की पोचिंग की में क्यों जा रहा उल्टा? सेफ जोन में जा रहा हूँ। सेफ जोन रुक जा रुक में? जा रुक जा स्टंट करेंगे। अरे ड्रॉप मंगवा ले, पहले ड्रॉप मंगवा लेना। यहाँ आगे मंगवाएंगे आदिक्षु। अरे मंगवा के मंगवा लो यहीं मंगवा लो फिर हैं? यहीं पे यहाँ पे देखियो, करते हैं ना देखियो। कभी ऊपर ना आ जाए। चल फिर यहाँ से आगे चल। इसमें को देख तो ले। आए हैं तो 2 आए बंदे। मैं कह रहा हूँ आए हैं तो देख ले। कार में कूदना है, टिट पड़ी हो। बंदे नहीं मिल रहे यार यहाँ। आज चल, कहाँ चले? आ जाएगा पैदल पैदल जा रहे हैं। और क्या ए, हम ढम मंगवा ली कहाँ मंगवाइए? अभी आएगी। ऊपर देखियो, दिखा रहे वो मेरे वाले को दिखाएंगे। ऐसे कैसे नहीं दिखाएगा। सामने देखियो एक बार। 285 पे गाड़ी खड़ी है क्या? टू वेस्ट वेस्ट 285 में होता है। वेस्ट 285। हाँ वहाँ पे गाड़ी खड़ी है सुमो। आगे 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 आगे। किसकी जगह ले मैं M249 मेरी है भाई। एक और दूसरा प्लेन वाला वो वाला प्लेन गई है ना देख। कहाँ भाई है? अच्छा ये वो वाली गिरी है क्या? हाँ जल्दी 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 दोनों उठाएंगे। दोनों उठाएंगे अपनी आ गई अब अपनी ले लेते हैं पहले। गन पास गन में गिरी है ना? मैं जाऊँ इधर दूसरे के पास? ना ना इकट्ठे चलेंगे। जल्दी ले लेंगे यार, वो गिरने वाली है। मैं वो लेके ही आ रहा हूँ, देख के जाएंगे। देख के ये गिरी, देख के गिरी।
मिल गया? तुम्हें मेरे पे देखता रहा, मेरे ऊपर। हाँ देख रहा हूँ, तेरे ऊपर ही देख रहा था। देख मैं कह रहा था तभी इकट्ठे इकट्ठे रहते हैं। ग्रोजा है। इसमें भी करो जाए। गाड़ी गाड़ी गाड़ी। गाड़ी है। फुटप्रिंट्स भी है। दो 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 दो। चार चार मार दे। दूर हूँ भाई इधर से। 6x लगा के मार दे। इसको नोट रहने देता हूँ। इसके पास भाग। गोलियां रिलोड कर पहले फटाफट। जूम कर जूम। इसको मार दोगे? नहीं नहीं नहीं, छोड़ दे, मर जाएगा। गाड़ी के पीछे जा रहा है। अरे उसके हेड पे मार, हेड पे। पीछे भी एक बंदा है। वो- उसको मार, गाड़ी के नीचे वाले को। वो उसको ऊपर आगे एक एम। हट यार, एक ही मरा है। चल कहाँ जा रहे हैं? उनके पास ही भाग। मर स्कोप जाऊंगा। हटा दे इससे। M416 तो M416 M24 होती ना। अरे इतने में पीछे देखता है, इतने में तो चार चिपक गए। तीन थे, चार थे ना यहीं कहीं यार। रुके पाएंगे क्योंकि वो अपनी हेल्थ फुल करेंगे। चल थोड़ा सा तो आगे चल ले। ड्रॉप में M24 में मिलती है, ओम वगैरह मिलती ना। ओ AWM होती तो खत्म तो सारा सौदा निकाह। जोन से बाहर जा रहा हूँ यार मैं। क्या यार, एक ही मरा उनकी टीम का है ना, दो नोट करे थे उसमें। यार मैं गलत मर गया था। अब मैं अकेला ही रह गया भाई। अब तो चिकन डिनर। अब तो सोलो वर्सेस स्क्वाड हो गया। सोलो वर्सेस स्क्वाड क्या। अब प्रियाता होएगी कि बढ़िया गन होती ना M24 वगैरह, तो वो तो भाई चिकन डिनर थे। कोई ना, अभी तो बहुत मैच बाकी है। अभी क्यों दिक्कत ले रहा है? अभी तो बहुत मैच बाकी है। अभी तो एक ड्रॉप यहाँ और आएगी। मे बी ड्रॉप आएगी यहाँ। या फिर पीछे तो नहीं गिरी होगी ना? घेर अच्छा, दे। वो गिरी, अब गिरी है। पास में गिरी है। ना हैं? ड्रॉप के बाहर नहीं जाते, देख नहीं लिया था। यार काफी जल्दी आ गए थे वो। अब थे भी गने दूर मेरे से तो। ओ इसमें चल, इसमें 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 अरे ये गुफा सी है जो इसमें। हाँ। देख के जाइए लेकिन स्वाद आएगा, है ना? MK14 थी उसमें, किसमें? उस ड्रॉप में। तेरी के MK14 उठाई नहीं मैंने। M14 ठा लेनी थी ना। गुफा नहीं है। कुछ पीछे साइड तो नहीं है। मुझे यही कुछ नहीं है ये। थोड़ा देख के रहिए अब यहाँ पे। चल कहाँ गिरी है ड्रॉप? बिल्कुल सीधा चलता रहे यहाँ से।
और यार वो पूरी स्क्वाड जिंदा है यार, वो दिक्कत दे देगी। दिक्कत क्यों, मरेंगे नहीं वो जैसे तो कभी। अरे उनके पास भी ग्रोजा ही है। हैं? हाँ, क्योंकि मेरा देख चल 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 ड्रॉप है आगे। मैं ड्रिंक पी लेता हूँ बैठ के। छोड़ यार, पावरफुल तो है। चल थोड़ा आप आराम से जाइयो। चल चल सीधा तो चल, अभी तो चल, अभी तो ये पहाड़ी और आगे है। अभी कोई आसपास, पीछे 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 शायद सप्रेसर लगा। गाड़ी गाड़ी बम है, बम ना। एक गाड़ी, एक ये लेटा पड़ा। एक पीछे है, वो कहाँ है? नहीं खत्म, तीनों खत्म ना। यही थे वो तीनों, है ना? हाँ, एक तो उनका टीममेट खत्म हो गया था। बस वो उठा ले, स्मोक स्मोक उठा ले स्पेस सब। को नहीं, स्पेस नहीं है। अरे थोड़ा बस गोली, बस बस ठीक है, अरे माना कर, ठीक है दीक्षु, ठीक है ठीक अरे है। माना कर, पुण्य बहुत काम आएगा, बहुत ज़्यादा काम आएगा स्मोक। एक सेकंड, इस पहले इसे अंदर जाके सारा सामान खाली कर ले। देख ऐसे पेलते हैं बंदे। 4x दो, 4x क्या जरूरत है। रिमूव कर दूं? हाँ, देख अब रुक, गोलियां रिलोड कर। बस हाँ, यहाँ पे देख, बस ड्रिंक पी एनर्जी ले। ड्रिंक पी लेता हूँ। देख क्या पेल दी स्क्वेड। दाढ़ी ही फैल जा रही है, तो देख के जाइए पहले। लोल भाई। वो भी तो इतना सारा सामान उठा ले, एंडलिन उठा ले ना। एक सेकंड, नहीं नहीं नहीं, बस अब कुछ नहीं उठाना पड़ना है। चल ठाडा पेला भाई ये तो। चल चल गाड़ी चल। में, नहीं, गाड़ी में क्या जरूरत है। गाड़ी में चलते हैं, बग्गी में। नहीं नहीं नहीं, मना कर, पैदल देख के जाइए लेकिन। स्क्वेड पेल दी भाई, स्क्वेड। रुक, इस झाड़ी के पास देख, इस झाड़ी के किस पास, गाड़ी के पास? इस पीछे पीछे, उधर उधर। यहाँ? नहीं नहीं देख, हाँ, एंगल बता। लेफ्ट में मुड़ यार, एंगल मैं कैसे यहाँ बताऊंगा। लेफ्ट में मुड़, लेफ्ट यहाँ थोड़ा और, इधर नहीं। यहाँ अरे मुड़ना, इस राइट में मुड़, यहाँ। राइट में दिखाएगा अंदर का दिखा। इधर देख के। अरे जोन आ गया। 57 मीटर भाग, जोन तो काफी दूर है वैसे तो। पहुंच गए, आप पहुंच गए। मैं कह रहा हूँ रेड ब्लू 12 बंदे लाइव छोटे से सर्कल में। पत्थर का कवर ले ले। ड्रॉप गिरी है दिखी। अब लेट लेट के जाएंगे ना। ये भाई तीन, ये मैं कह रहा था ना, ये आगे बचे, ये मेरे से ही पी लेंगे ये। तेरा बदला ले लिया होगा। टाइम लेना था यार। उस टाइम यार देख, कोशिश तो मैंने पूरी करी थी पूरी, देख यहाँ यहाँ फंस गए तो यहाँ ले लिया। अब तेरे पास क्या है, अब रुक, रुक जा, रुक जा, रुक जा, सही। चल जोन में चल, इस पत्थर का कवर ले लियो। ना आराम से चलेगा लेट लेट के। हाँ, कवर इस पत्थर का लियो, इस वाले का है। तो चिकन डिनर लेना है ना इस पत्थर का। इसका। हाँ, यार एक आगे भी उसका ले लूंगा, आगे है पूरा। वो आगे तो काफी आगे हो जाएगा, तो फिर फटाफट भाग वहाँ। दोनों में से एक पत्थर का कवर ले ले। ओए क्या हो गया। घर आएंगे। स्कूल, रजोक, फंस के बेटे। घर में चलूं? घर में जाना पड़ेगा, और क्या करना पड़ेगा। अब तेरे को पता क्या चाहिए, 1 शॉट किल, कार 98, गाड़ी फूक रखी है यहाँ।
देख के जाइए, ठीक है। गाड़ी को खड़ी भी है वहां पे, दिख गई। बंदे तो पाएंगे वो इसमें। रहा वो रहा वो रहा वो रहा, उसी कहाँ? बिल्डिंग के पास सामने। नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है, नहीं है। उस बिल्डिंग में पाएंगे, नॉर्थ वाली जिसमें है। मैं तो कहूँगा तेरे को पता है क्या चाहिए? अब मेरे को इस बिल्डिंग में जाना है तो सेफ हूँ मैं। तेरे को चाहिए वन शॉट किल, जैसे स्नाइपर चाहिए तेरे को। ग्रोजा निकाल के रख, ग्रोजा भाई, ग्रोजा निकाल के रख, ग्रोजा। स्कूल भाई, स्कूल गलत आ गया है ना। वो तो गलत आ गया। ये देख, 1 मिनट, ड्रॉप है ड्रॉप यहाँ, है, मैं नहीं ड्रॉप है। लेता। नहीं चाहिए ही नहीं, ये ड्रॉप वो नहीं है जो अब गिरी थी, वो ड्रॉप उस वो तो साइड वहां की। पे गिरी है। देख के रहियो, ये तो ले खाली पाएगी। रुक जा, ये देख, चेक क्यों नहीं करनी है? चलो। चल चल चल, किसी भी बिल्डिंग का कवर ले लो फटाफट। ड्रॉप ले ले पुन्नू। नहीं नहीं नहीं। हाँ हाँ हाँ, अरे गिर, फटाफट गिर दे। भाग भाग, घर में भाग फटाफट। ना ना, ग्रोजा निकाल के उस बिल्डिंग में चल, एक फटाफट बंदा चल। वो वहां पे भी आ रहा है बिल्डिंग में ना। हाँ हाँ हाँ, चल चल चल, तेरे को उससे पहले पहुंचना है। तो यहाँ पे लेट तो गया। अरे बिल्डिंग में घुसा अब, और थोड़ा बच के रहिए, ठीक है। यहीं से आएगा। नहीं आएगा, उस बिल्डिंग में आ ही नहीं रहा था। जा लिए मेरे ख्याल से इस बिल्डिंग से। सबसे ऊपर जाना नहीं। दरवाजा बंद कर दे। अब यहाँ बैठ जा, आराम से बैग खाली कर दे अपना। सही हो गया, ड्रॉप ले ली। ओम की कितनी गोलियां आई हैं? 20। 20 आ गई ना मेरे को। 6 से। नीचे से देख, नीचे से। पहले मैं घर दे चेक कर लूँ, कभी घर में ना पाए कोई। क्लोज कर दे। एक सेकंड। क्या देख रहा है? आई हैव बैग। क्या करना है? यहाँ से लगा देता ना ताकि मैं आ पाऊँ यहीं पे दोबारा। ऊपर जा, उसमें जा। इसमें, इसमें। हाँ यार, I got supplies. स्कूल कहाँ है ये देख। नहीं, स्कूल तो जोन से बाहर उस है। दिन देखा था अपने पैक वीडियो डाली थी, उसमें भी अपने पास गिल्ली सूट था, अपने साइड में से गोलियां लग गई थी है ना। 9 किल थे उस टाइम मेरे। देख के रहिए, ठीक है। ऐसा लग रहा नीचे हूँ इस बिल्डिंग में। नहीं, वो बिल्डिंग ऊंची पे, ऊंचाई पे। ऊंची ऊंचाई पे नहीं है, हाँ मतलब वैसी ऊंचाई पे है। बम है ना अपने पास? कितने ना, हैं? 2। दो स्मोक हैं, बचाने के लिए तो काफी है। किट ठा लेता हूँ, किट नहीं है। एक भी नहीं है। ऐसे 5 हो गए, मेरे को पता 2 है। जो नहीं हो गया। रुक रुक, हाँ यहाँ से देख, बड़े वाले से। जो वो बटा, वो बटा। दिख है, दिख है, दो दिख है, है। 2 है। टेढ़ा होके 3 है। हेड पे मारना बिल्कुल। ऊपर पहले बिल्डिंग वाले को नोट कर दे। इनको मार, इनको मार, इनको। चल एक वहां पे है। चल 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 चल, रुक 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 इस, हाय। ये भाई, हाँ इसको मार, इसको मार।
कुछ मत कर, कुछ मत कर, कुछ मत कर, ऊपर जाएगा। जोन भी जोन है पड़ा। ओ जोन नहीं है, अंडरलाइन ठोक लूं। अंडरलाइन ठोक ले। जोन में जाना है। M24 के भी रिलोड, AWM के भी रिलोड कर ले। चलता हूँ मैं। हाँ निकल अब। कहाँ से निकलेगा? इधर से ना निकल। गलत निकल गया बेटे, इधर से तो। पीछे से भागे, पीछे से। यहाँ से अरे इस बिल्डिंग से तो वो निकल के ना गया है। इस सामने वाली बिल्डिंग में ही है। वो बंदा हाँ इसमें है, इसमें? हाँ। और दो इस बिल्डिंग में भी हैं, जो दो वो थे। सारी बिल्डिंग में है, ध्यान से रहियो। इसमें मेरे ख्याल से 2-3 है। देख के है ना, 2 बमना। तेरे को पता तो नहीं है कहाँ है? नहीं यहाँ तो गलत बैठे हैं। बम आ रहे, बम आ रहे, बम आ रहे, नीचे भाग, नीचे। हाँ स्मोक जाऊं? ना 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 ना, ऊपर ध्यान देना। यहाँ हाँ सामने से कोई ना आ जाए। स्मोक गिर तू दरवाजे के पास। घेर दे, घेर दे। अरे ग्रोजा निकाल ले। और ऊपर ध्यान दे ले, ऊपर ध्यान दे, ऊपर ध्यान दे। 3। यहाँ से कोई नहीं आएगा अरे यार। आएंगे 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 आएंगे। बम बाहर है, देख तीनों यहीं पे हैं। ये देख ऊपर है भाई, वो ऊपर है। ऊपर तो तीनों तो पिलते नहीं भाई, देख। मैंने कब कहा तीनों पिलते हैं? अरे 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 बम बाहर है, क्या कर रहे हैं ये स्मोक? कर क्या रहे हैं ऊपर वाले? अरे तू रुक जा, जो कर रहे हैं करने दे। देख ग्रोजा पे वो लगा रहे। हिलना नहीं है ना। दोनों जगह ध्यान रख। आगे स्मोक कर दे, घेर दे। पड़ा है स्मोक, बहुत सारे होते हैं। जाओ, दो हैं क्या? 2 नहीं है, 3 है। 3 ही हो गए। कोई नीट कर रहा है। चल देखते हैं। बैठा रहे, भी बैठा रहे। ये ऊपर था, वहाँ भी एक बिल्डिंग है, ऊपर जाके मारने है सीधा। अब ये भी तो नहीं पता कहाँ बैठे हैं। अब सीधा जोन ही खत्म होएगा। नहीं हाँ तो अपनी सीधा किट अप्लाई करनी शुरू कर दियो, ठीक है? अभी तो खत्म होएगा नहीं जोन। देख ले। बंदा आ सकता है नीचे। तू होता ना। वो किसी और को मार रहे हैं। चलो भाई टट्टी गए हट। यार गेम गलत कट गई है। हट यार, मेरी गेम कट गई। गलत कट गई लूंडे। अब तो बचा सकता है, तो भगवान ही बचा सकता है। भगवान जी, बस थोड़ी देर। थोड़ी 5 मिनट, बस 5 मिनट। पूरी कुछ देख भी तो किधर रह तू। थोड़ी देर थोड़ी देर थोड़ी देर, बचा लो मेरे को।
चल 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 बचा लो, चल बचा चल लो, चल बचा चल लो, बचा बचा लो लो। बचाओ बस थोड़ी देर थोड़ी बचा लो। थोड़ी अरे बचा लो। ओ अरे अरे बचाओ ओके हो जा। अरे ओके हो जा तेरी। बच पुन्ना जल्दी आ हार्ट अटैक आ जाएगा मेरे को। जल्दी आ जा जल्दी जल्दी भगवान जी। जल्दी भगवान। जल्दी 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 ऑल इज वेल, ऑल इज वेल। ऑल इज वेल ऑल इज वेल ऑल इज वेल ऑल इज वेल आ गया आ गया नहीं आया। आ गया आ गया जल्दी आ जा जल्दी जल्दी आ गया आ गया ओ भाई क्या किस्मत है रोंडे की अरे ये कैसे आया है? भाई बच गया, जाऊं क्या ऊपर? पेल दे दोनों जाके देख जोन आगे पुनू किट अप्लाई कर ले किट अप्लाई कर किट अप्लाई कर गए अरे नहीं। ओ यार। जब ही गया था किट अप्लाई कर 6 मेडल मिले यार। चल शेट।